दोस्तों, क्या आप जानते हैं हवाई जहाज के टायर में कोई आम हवा नहीं भरी जाती। जैसा कि आप जानते हैं हवाई जहाज का वजन बहुत ज्यादा होता है। यहाँ सवाल जहाज में बैठे बहुत सारे यात्रियों की सुरक्षा का होता है, इसलिए उड़ान से जुड़ी हर छोटी से छोटी बातों का बहुत खास ध्यान रखा जाता है। इसमें कोई आम हवा नहीं बल्कि नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। इसके पीछे भी एक साइंटिफिक कारण है। नाइट्रोजन गैस में आग नहीं लग सकती क्योंकि प्लेन बहुत भारी वजन और तेज रफ्तार में रनवे पर उतरता या चढ़ता है, जिससे टायरों पर दबाव बहुत ज्यादा होता है। ऐसे में नाइट्रोजन गैस ही सबसे अच्छा उपाय है। नाइट्रोजन रासायनिक दृष्टि से कम प्रतिक्रियाशील होती है और इसमें N2 की हाई स्टेबिलिटी की वजह से रिएक्ट करने का जोखिम खत्म हो जाता है, जो कि टायर में आग लगने से रोकने में मदद करती है।